ठीक है, तो गाइस आज मैं लाया हूँ अपना एक नया तोता लाया हूँ जो 1.5 महीने का है। ठीक है ना, वो ठीक है। तो उसको मैंने अभी 2-3 दिन हुए मैंने उसको अभी रखा है अपने पास, और तो उसको मैंने हेल्दी किया है। ठीक है, ठीक है, तकरीबन 1.5-2 महीने का है। तो अभी उस वो आपको मैं दिखाता हूँ कि उसको आपको सबसे पहले कैसे करना है। ठीक है ना, जब आप नया परिंदा आप लेकर आ रहे हैं तो उसको आप कैसे अब इसके मैंने कटवा लिए हैं। ठीक है ना, इसके पर मैंने कटवा लिए हैं और मैंने सीख लिए कि कैसे इसके पर काटने हैं। अब इसको हम खोल देंगे यहाँ पर। आपको मैं सिखाऊंगा कि कैसे जब ये नया लेते हैं तो इसको हम खोलते हैं यहाँ पर। ठीक है ना, इसको हम पूरा रिलैक्स होने देते हैं और फिर हम अपने साथ इसको रिलेट कराते हैं। ठीक है ना, फ्रेंडशिप बनाते हैं। तो आइए हम इसको अभी आपको हम दिखाते हैं। ठीक है, और यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे छोटा वाला गेट भी है और ये बड़ा वाला गेट भी है। ठीक है ना, जिसमें लगी हुई है कील। तो आपको हमेशा बड़ा वाला गेट खोलना है, जैसे इसको कॉन्फिडेंस पैदा हो, उसको डर महसूस नहीं हो। ठीक है ना, तो अभी हम इसको खोल देंगे। ठीक है ना, ये काटता वाटता नहीं है क्योंकि अभी और उसके पैर भी इतने मजबूत नहीं है। अब इसको ना आपको एक बात बताऊँ, 1 मिनट मिट्टू, 1 मिनट। आपको एक बात मैं बता दूं, आपको ना इसको कभी भी हाथ डाल के आपको जानबूझ के इसको पकड़ के निकालना नहीं है। ठीक है ना, इसको पकड़ के इसको यहाँ से पेट से आप इसको पकड़ेंगे तो फिर घबरा जाएगा और फिर काटना शुरू कर देगा, और इसको हमें काटने की आदत नहीं डालनी। इसको आप दरवाज़ा खोल दें और ये अपने बेड पर या ज़मीन पर रख दें, किसी भी चीज़ पर। ठीक है ना, और ऐसी जगह पे करें जहाँ पे लोगों का ज़्यादा शोर नहीं हो, सिर्फ एक ही बंदा हो जो उसके साथ कम्युनिकेट करे और कमरे में खामोशी हो। ठीक है, तो इसको हम सिंपली बस खोल देंगे, इसको हाथ वाथ कुछ नहीं लगाएंगे, इसको खुद ही आने दें। अब क्योंकि ये मेरे पास 2-3 दिन रह चुका पड़ गया है, क्योंकि अभी इसको आदत हो चुकी है। ठीक है, अभी सीधा जाएगा पिंजरे के ऊपर। ठीक है ना, तो ठीक है, ऐसे आपको करना है। और ये जो यहाँ पे बहुत सारे लोग ना एक नई नई चीज़ें निकालते हैं, डंडी स्टिक होती है वो। ठीक है ना, उससे इसको ट्रेन करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है इसकी एक कील दी हुई है। ठीक है ना, लॉक करने की पिंजरे को। तो इससे भी हम इसको टेम कर सकते हैं, इशारा देकर कि यहाँ पे बैठो, यहाँ पे बैठें। ठीक है ना, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी मैं इसको अपने हाथ पे बैठ के आपको दिखाता हूँ। ठीक है, देखें कितनी आसानी से ये मेरे हाथ पे बैठ गया है। ठीक है ना, ये कितनी आसानी से मेरे हाथ पे बैठ गया है मिट्ठू, और ये काटता भी नहीं है। ठीक है ना, देखें काटता वाटता नहीं है ये। दूसरे हाथ पे आओ मिट्ठू, देखें ना, ये दूसरे हाथ पे भी आ गया। क्योंकि अभी इसको 2-3 दिन हुए मेरे पास रहते रखे हुए, तो ये घबरा जाता है अगर इसको ज़्यादा हम तंग करें। तो अब हम इसको पिंजरे से हटा देंगे और बेड पे ना हम खुला इसको रख देंगे। जैसे कि आपने अभी देखा, ये मेरे उंगली को ना यहाँ से ऐसे करके काट रहा था, लेकिन ये काट नहीं रहा था, ये सिर्फ अपनी चोंच तेज़ कर रहा था। इनको आदत होती है चबाने की। तो आप इसको हम कुछ भी हम देंगे ना, ये स्टिक विस्टिक इसको भी चबाएगा। देखें, देख रहे हैं, ये चबा रहा है। ऐसे ही मेरी उंगली को भी चबाता है, ये काटता नहीं है। और आप उसको डर के ऐसे उंगली हटाइए नहीं। अगर आपको ऐसे काटने आए या आपको इसके नाखून चुभ रहे हो तो आप इसको जल्दी से हाथ अपनी हटाए नहीं। इससे इसको काटने की आदत पड़ जाएगी और ये फिर ये गुस्से में ना फिर हमें काटेगा। और एक बात, इसको पिंजरे से उठाना ना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसको जैसे उठाते हैं ये अपने नाखून से फंसा लेता है और फिर उठता ही नहीं है। तो अभी मुझे इसको कुछ करके उठाना होगा। आप कुछ भी ना ऐसा अपने साथ रख सकते हैं जिसको ये चबाए और ये हाथ पे ये ना उस पे बैठे।
ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको मैंने नीचे बैठा दिया है, ठीक है ना। अब इसको हमने कुछ खाने ऐसे दे देंगे, ठीक है ना। अभी फुल मस्ती में रहेगा और ऐसे इसको ना आप ना थोड़ी देर छोड़ दें। इसके पर वैसे भी कटे हुए हैं, ये कहीं उड़ेगा नहीं। आप थोड़ा सा पंखा चला के इसको आप ऐसे ना रख दें आधे घंटे के लिए। जैसे ये पूरा कमरा घूम ले, इसको डर नहीं हो, इसको हर चीज़ पता चल जाए कि ये इंसान है, ये हमें डर, ठीक है ना, ये डरे नहीं हमसे। तो इसको ऐसे कुछ, ये मेरे ब्रश का टूटा हुआ हैंडल है, आप इसको ये दे दें, इसको चबाएगा, इससे खेलेगा, ठीक है गाइस। तो देखे ना, अभी वो मस्ती में लगा हुआ है, खोजबीन कर रहा है कि कुछ कहीं से मिल जाए। उसको मैंने सुबह को दिया था खाने के लिए, ठीक है। और आप इसको ना अपने हाथ पे बिठाएं, ज़्यादा देर जितनी आप हो सकते हैं ना अपने हाथ पे बिठाएं, कि जैसे ही आपके हाथ पे बैठने का आदी हो जाए, ठीक है। आप एकदम से इसको उंगली दें और ये बैठ जाए। जैसे अभी मुझसे हिर गया है 3 दिन रखने के बाद, ठीक है, ठीक है ना। थोड़ा सा टाइम इसको लग जाता है, लेकिन ये अब ये सीख रहा है, ठीक है ना। अब इसको अपनी उंगली पे ऐसे बिठाएं, आप एक दूसरी उंगली दे देंगे, दूसरी उंगली पे बैठ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे करके सीखता है फिर हर चीज़। और मेरा एक ना मोबाइल का स्टैंड है जिस पे इसको ना बैठना बहुत अच्छा लगता है। तो आप भी ना ऐसा कोई, वैसे तो मार्केट में बहुत सारे मिलते हैं स्टैंड्स पैरट्स के लिए, लेकिन वो मुझे अच्छे नहीं लगते क्योंकि वो बहुत सारे एक्सपेंसिव होते हैं और वो बहुत बड़े होते हैं, उनको रखने के लिए भी जगह नहीं होती। तो जिस स्टैंड से रिकॉर्डिंग हो रही है ये वीडियो की, तो वही स्टैंड मैं इस्तेमाल करता हूँ इसके लिए, क्योंकि वो बेंडेबल है, ठीक है ना, फ्लेक्सिबल है, वो उसके अंदर मेटल रॉड है, वो कहीं भी आप उसको ना कहीं भी मोड़ सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ वो। तो गाइस ये है वो स्टैंड, ठीक है ना। इसमें क्लिप लगी हुई है जहाँ पे हम मोबाइल फंसाते हैं, और ये वो स्टैंड है। आप इसको यहाँ से क्लिप कर सकते हैं, ये थोड़ा यहाँ से टूट गया है। आप ये इसको ना ऐसे करके क्लिप कर सकते हैं कहीं भी। आपने यहाँ पर इसको ऐसे करके क्लिप किया, ठीक है ना। और इसमें यहाँ पे ना वो लगे हुए हैं सॉफ्ट। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की थी, आप उसमें जाके वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है ना। आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा जैसे, ठीक है। तो अभी मैं इसको सही तरह से इसको मैंने सही कर लेता हूँ, फिर आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है गाइस। तो मैंने अभी इसको ऐसे करके टेढ़ा कर लिया है। अब मैं इसको यहाँ पे बिठा दूँगा। देखें अभी इसके साथ खेल रहा है मिट्टू। मिट्टू आपको ना इसके पैरों में आपको ना उंगली देनी है, ठीक है ना। अब ये यहाँ पे बैठता रहेगा, अब ये कहीं भी उड़ भी नहीं पाएगा, यहाँ पे बैठा रहेगा ये, ठीक है ना। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, ठीक है। आप इसको जितना हो सके आप इसको अपने कमरे में करके खोल दें, यहाँ पे बेड पे या ज़मीन पे, तो ये खेलता रहे वहाँ पर, ठीक है ना। और इसको डर नहीं लगे। शुरू का 1-2 दिन आप इसको ऐसे करें, फिर आप इसको अपने हाथ पे बैठाना शुरू करें, आप इसको पैट करें ऐसे ऐसे, मिट्टू, ठीक है। चुप करके बैठा हुआ होता है और ये काटता नहीं है। मिट्टू, ठीक है ना। ये मेल है, इंडियन नेगनेक, और ये 1.5-2 महीने का है, और ये बहुत फ्रेंडली है, ठीक है ना, कुछ भी नहीं करता ये, देखें। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। इसको शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, JV ब्रांड डायमंड FMD। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।